होता है पहले बना लेंगे, फिर क्या क्या चीजें मैट्रिसेस में होती है उसको करेंगे। मैट्रिसेस, मैट्रिसेस इज आवर अरेंजमेंट ऑफ एनी डेटा इन द फॉर्म ऑफ रोज एंड कॉलम्स। ओके, इफ यू लेट्स से एन एग्जांपल ऑफ मैट्रिसेस, सो एनी डेटा इज इन द फॉर्म्स ऑफ रोज एंड कॉलम, A11, A12, A12, A1, A21, A22, A23, A31, A32, A33. Okay, the horizontal arrangement is called as row of a matrix. Okay, and the vertical arrangement is called as the column of matrix. Okay, it is an arrangement of data. It is an arrangement of data in the form of rows and columns. Okay, fine. So how we will define any element of a matrix or any particular content of an element? Each position is called as element of matrix or entries of matrix. What? Entries of matrix. Here, let's look over here. A11 means the data or a value or a function belongs to first row and फर्स्ट कॉलम। सबको समझ आ रहा है, स्कूल में पढ़े उनको भी, जो नहीं पढ़े उनको भी समझ आना चाहिए। ए वर्ण क्या बताएगा, वो ऐसा डेटा या फंक्शन को बताएगा जो फर्स्ट रो में हो और फर्स्ट कॉलम में हो। सिमिलरली A12 विल डिफाइन फर्स्ट रो बट सेकेंड कॉलम। ओके, ठीक है, एंड सो ऑन। The representation of any element of a matrix is such that let's say A is any element. A is any element of a matrix. Let's say A is any element of matrix. Okay. Then A is equals to Aij m into n. Aij m into n. अब what is Aij? Let's look over here. ये A11 है. So normally I is representing the row of any matrix and J is representing the column of any matrix. Okay? I is called as row of any matrix and J is called as column of any matrix. So if I say Aij. Okay, Aij. So if I see the first element, Aij will be equal to what? A11. If I see the this element, Aij will be equal to A12. Okay. सबको समझ आ रहा है आपको? Fine. Now to form any matrix, you need to have any data or you must need to have any function. Okay. So what happened is that if we are given this any function, let's say f(x) equals to x square plus 4. What? X square plus 4. Okay, and since x square, what we say, x square plus 4i plus 7j. X square plus 4i plus 7j. I and j here not means like vector, na? यहाँ पे i का मतलब क्या है? जैसे कि मैं बोलूँ कि हमको सिर्फ पहले टर्म्स को निकालना है, A11 निकालना है। इस फंक्शन के अकॉर्डिंग A11 क्या हो जाएगा? X square plus 4 plus 7. Okay, if I say for the same function A12 निकालना है, तो I और J की वैल्यू क्या पुट करेंगे? 4 into 2, 7 into, मतलब जो भी एलिमेंट्स के नंबर्स होंगे। This is I, this is J. Clear हुआ? Okay. So it's clear that what is matrix, what are the things in a matrix, what we say in a matrix, चीजों को क्या बोलते हैं? इसके बाद आता है order of any matrix. And what is order of any matrix? See, the relation of a row with a column means some rows with some columns
or we can say in any matrix, the number of rows into number of column is said to be order of matrix. Okay. अगर मैं यहाँ बात करूँ इस matrix में, इसमें तीन rows हैं. Horizontal को rows बोलते हैं और vertical को क्या बोलते हैं? Column. Horizontal arrangement is called as rows. Horizontal arrangement is called as rows. Horizontal arrangement is called as rows and vertical arrangement is called as column. ठीक है, vertical arrangement is called as column. Okay. So if I say this matrix, particular matrix, तो इसमें कितने rows हैं? तीन rows हैं और तीन column हैं. So this is said to be 3 into 3 matrix. 3 into 3 matrix. Let's take an example another. 1 2 3 4 5 6. If I say the order of this matrix, the order of this matrix is 3 into 2. ऑर्डर में सबसे पहले किसको लिखते हैं? रो को लिखते हैं और बाद में किसको लिखते हैं? कॉलम को लिखते हैं. तो ये सारी बेसिक चीजें थी मैट्रिसेस के बारे में. तो आई होप दिस इज क्लियर. ओके, समझ आया? ओके, ऑल राइट. सो नाउ वी विल बी मूविंग ऑन टू द डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स. ओके, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स दैट व्हाट दे से एंड व्हाट दे कन्वे. सो जस्ट नोट इट डाउन एज क्विक एज पॉसिबल ऑल ऑफ यू. Now we'll be studying about different types of matrix. And what is the different types of matrix? On the basis of arrangements of each element in a matrix, or on the basis of entries of a matrix, the matrix are divided into different types. So first we'll write down column matrix. Column matrix. पहला क्या? Column matrix. Column matrix. What is this column matrix? If any matrix only have one column, if any matrix only have one column, तो possibly देखो, अगर तुम्हारे किसी भी matrix में, let's say A11, A21, A31, किसी भी matrix में सिर्फ कितने column होने चाहिए? एक column. अगर particularly देखा जाए तो ये तीन rows तो हैं, ठीक है? लेकिन row column कितना है सिर्फ? एक. So any matrix if there is only one column, okay, or we say any matrix where the data arranged in vertical form is said to be a column matrix. So definition simply ye likho, any matrix which has only one column, any matrix. Dekho kahi bhi matrix ko C se likha jata hai, ES, aur kahi pe X bhi likha jata hai, to dono sahi. Any matrix of column, any matrix of column only one, said to be column matrix. So if I ask that what is the order of this matrix, then what you will say? 3 into 1. Okay. Next, coming to the point, next is row matrix. What? Row matrix. Row matrix, when in any matrix, when in any matrix, there is only
one row. When any matrix there is only one row, then it is said to be a row matrix. So let's take an example. Here it is A12, A13. So here you are saying that there are three columns but only one row. Such type of matrix is called as row matrix, and the order of this matrix is 1 into 3. Okay, next is square matrix. What is square matrix? Any matrix in which the number of rows is equal to number of columns is said to be square matrix. So koi bhi matrix say A11, A12, A13, A21, A22, A23 and A31, A32 and A33. Okay, any matrix of where rows are columns are equal are said to be square matrix. I hope these three types of matrices is clear to all of you. अब सिर्फ समझना नहीं है इसको, अच्छे से समझना है ताकि आगे यूज करेंगे तो समझ में आना चाहिए कि हाँ ऐसे से पढ़े थे। कमिंग टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ मैट्रिक्स, नेक्स्ट इज सिंगल एलिमेंट रो स्क्वायर मैट्रिक्स हो सकता है, कोई भी सिंगल एलिमेंट स्क्वायर मैट्रिक्स हो सकता है, जैसे सिंगल एलिमेंट स्क्वायर मैट्रिक्स हो सकता है, क्यों हो सकता है, क्योंकि उसमें एक ही रो है एक ही कॉलम, हो सकता है। Fourth type is diagonal matrix. What? Diagonal matrix. So what is diagonal matrix? Let's learn. Any matrix. Just listen properly, then I will tell you. Okay. Any matrix means any square, or if you use simple any matrix. Any matrix, and this will be only possible in square matrix. Diagonal matrix is only possible in square matrix. Any square matrix in which diagonal elements are non-zero. Okay? मतलब अगर मैं किसी मैट्रिक्स की बात करूं तो ये डायगोनल फॉर्म हो रहा है A11, A22, A33 और ये डायगोनल फॉर्म हो रहा है, ओके? तो दो ऑप्शन, मतलब या तो सिर्फ ये डायगोनल non-zero हो, या तो सिर्फ ये डायगोनल non-zero, ठीक है? या तो ये डायगोनल non-zero हो, या तो ये डायगोनल non-zero हो। अगर कोई भी डायगोनल स्क्वायर मैट्रिक्स में डायगोनल एलिमेंट्स क्या हो, non-zero मतलब जीरो के अलावा कोई दूसरा नंबर, ठीक है? अब वो डिपेंड करता है कि तीनों इक्वल होंगे, तीनों नॉन इक्वल होंगे, ठीक है? तो अगर किसी भी स्क्वायर मैट्रिक्स में डायगोनल मैट्रिक्स अगर नॉन जीरो से 1 2 3 और बाकी सारे एलिमेंट्स क्या है, जीरो, डायगोनल मैट्रिक्स क्या है, नॉन जीरो है और बाकी सारे एलिमेंट्स क्या है, जीरो, देन इट इज सेड टू बी अ डायगोनल। ऐसे भी होगा ना, ऐसे ना, हाँ, तो ही तो मैंने एग्जांपल बोला कि या तो ऐसे लो, लेकिन एक पर्टिकुलर मैट्रिक्स में एक ही डायगोनल होना चाहिए। जैसे अगर ये भी एलिमेंट्स हो जाए साथ में तो उसको डायगोनल मैट्रिक्स नहीं बोले, ठीक है? दूसरा सेट इस या फिर ऐसे 0 0 1 2 3 0 0 दिस इज आल्सो अ डायगोनल मैट्रिक्स। समझ में आया डिफरेंस? ओके, अब थोड़ा सा हेडिंग से जाता है। डायगोनल मैट्रिक्स में अब दो टाइप के मैट्रिक्स होते हैं, पहला होता है स्केलर और दूसरा होता है आइडेंटिटी, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और यहाँ क्या होता है, स्केलर मैट्रिक्स। देखो स्क्वायर मैट्रिक्स से आता है डायगोनल मैट्रिक्स, और डायगोनल मैट्रिक्स से दो अलग अलग मैट्रिक्स आते हैं, एक का स्केलर मैट्रिक्स और दूसरा क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। ओके, इसके बाद में और भी टाइप बताऊंगा, लेकिन ये कुछ क्लास के बाद बताऊंगा। एनसीईआरटी में कई टाइप्स है, बट दो से और टाइप्स है जो अलग से बताऊंगा, ठीक है? स्केलर आइडेंटिटी, ठीक है? तो स्केलर मैट्रिक्स में क्या होता है, स्केलर मैट्रिक्स में ये होता है कि जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल होने चाहिए। क्या होता है, इक्वल होने चाहिए, वन नहीं होना चाहिए ना, मतलब वन भी हो सकता है बट कोई भी होगा एलिमेंट इक्वल होना चाहिए। जैसे इसको मैंने क्या लिया, रूट थ्री लिया, इसको क्या लिया, रूट थ्री लिया, इसको रूट थ्री लिया, बाकी सारे एलिमेंट्स जीरो, इसको टू लिया, इसको टू लिया, इसको टू लिया, कुछ भी दो डायगोनल एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, सारे
एक वन और बाकी सारे जीरो एलिमेंट्स होने चाहिए, then it is said to be a scalar matrix. अब identity matrix क्या होता है? सब जीरो. नहीं, उसको तो जीरो मैट्रिक्स बोलेंगे. आइडेंटिटी मैट्रिक्स में डायगोनल एलिमेंट्स वन होते हैं, ठीक है? तो डिफरेंस समझना है, स्केलर और आइडेंटिटी में डिफरेंस क्या है ना. एवरी आइडेंटिटी मैट्रिक्स इज अ स्केलर मैट्रिक्स, बट एवरी स्केलर मैट्रिक्स इज नॉट आइडेंटिटी मैट्रिक्स. ओके, आइडेंटिटी मैट्रिक्स का मतलब क्या होता है? डायगोनल एलिमेंट्स क्या होना चाहिए? वन होने चाहिए. डायगोनल एलिमेंट्स क्या होना चाहिए? वन होने चाहिए. अब ये दोनों कैसे पॉसिबल है? ये रूट थ्री रूट थ्री ऐसे भी हो सकता है, ये वन बाई वन ऐसे भी हो सकता है. क्या थोड़ा फास्ट हो गया, क्या समझ आया? पहला कॉलम दूसरा रो तीसरा स्क्वायर मैट्रिक्स, चौथा डायगोनल मैट्रिक्स, पांचवा डायगोनल का सब डिवीजन, स्केलर मैट्रिक्स और आइडेंटिटी मैट्रिक्स. तीनों में कंफ्यूजन दूर करते हैं. स्क्वायर मैट्रिक्स वो होता है जिसमें ऑर्डर सेम होता है, मतलब रो और कॉलम का. आगे बढ़ते हैं डायगोनल मैट्रिक्स. डायगोनल मैट्रिक्स में डायगोनल एलिमेंट्स के अलावा जितने भी एलिमेंट्स वो क्या होते हैं? जीरो. ठीक है, डायगोनल एलिमेंट्स की बात करें तो दो केस आता है इसमें, एक स्केलर मैट्रिक्स और एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स. आइडेंटिटी मतलब यूनिक, वन, एक जैसा. ठीक है, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स की खास बात क्या है कि डायगोनल एलिमेंट्स वन होने चाहिए और रेस्ट ऑफ द एलिमेंट्स क्या होने चाहिए? जीरो. और स्केलर मैट्रिक्स की खास बात क्या है? उसमें डायगोनल एलिमेंट्स आपस में इक्वल होने चाहिए. हो सकता है कि वन हो या वन से दूसरा भी हो. अगर ये सारी चीजें समझ में आ गई तो एक कंक्लूजन लिखो, एक कंफ्यूजन लिखो. एवरी डायगोनल मैट्रिक्स इज अ स्क्वायर मैट्रिक्स. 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 सेकंड केस यू राइट, सेकंड पॉइंट, every identity matrix is a scalar matrix. Every identity matrix is a scalar matrix. Every scalar matrix is not an identity matrix. Every scalar matrix is not an identity matrix. Next is zero matrix. What? Zero matrix. तो ये fourth था, ये fifth type हो गया, ये sixth type हो गया, और seventh type क्या है? Zero matrix. When all the elements of a matrix or when arrangements of all the matrix or elements, each element of any matrix is zero, then we say it as zero matrix. सारे elements क्या हो जाने चाहिए? Zero हो जाने चाहिए. Okay. So we have some representation letters to represent a particular identity. If I say any identity matrix, तो उसको हम लोग I से denote करते हैं. कैसे denote करते हैं? I से. अगर कोई जीरो मैट्रिक्स, तो जीरो मैट्रिक्स किससे डिपेंड करते हैं? O से. O, कैपिटल O से. कैपिटल O से जीरो मैट्रिक्स डिनोट करते हैं और कैपिटल I से आइडेंटिटी मैट्रिक्स को डिनोट करते हैं. व्हाट इज द पैटर्न? समझ आया? सब लोग लिखिए, रफ टाइप का फ्लोचार्ट लिख लो, समझ आ रहा है? क्लियर? यो मैट्रिसेस का कांसेप्ट सबको समझ आया? क्वेश्चन आ रहा थोड़ा सा, मतलब क्वेश्चन नहीं बनेगा बट बोर्ड्स पे कभी भी ना सीधा क्वेश्चन नहीं आता है. जैसे इन लोग पेपर में क्वेश्चन आपका आता है, मैट्रिसेस को ट्रिग्नोमेट्री से मिक्स किया है. ठीक है, मैट्रिसेस के क्वेश्चन को ट्रिग्नोमेट्री से दिया है और ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता है, साइन कॉस मतलब ट्रैक कॉस से उससे दिया है. एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज में नॉर्मल टाइप का, उससे बहुत टफ होता है. ठीक है, सीधा नेक्स्ट पढ़ेंगे इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस. इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस का मतलब क्या है? कब दो, जब हम कंपेयर करेंगे मैट्रिसेस को, ठीक है, कब बोलेंगे कि दोनों मैट्रिक्स आपस में इक्वल है? जब उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स आपस में क्या होंगे? इक्वल होंगे. कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इट मींस जैसे मैं बोलूं, जैसे इसका a11 है,
a1 किसके इक्वल होना चाहिए 1 के इक्वल होना चाहिए a12 किसके इक्वल होना चाहिए 0 के इक्वल होना चाहिए a13 किसके इक्वल होना चाहिए 0 के इक्वल होना चाहिए मींस इफ वी से टू मैट्रिक्स आर सेट टू बी इक्वल मैट्रिक्स इफ द कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट ऑफ फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू द कोरिस्पोंडिंग एलिमेंट ऑफ सेकंड मैट्रिक्स क्या मेरी भाषा समझ आया क्या मैं बात जो बोल रहा समझ आया ओके सो नोट इट डाउन इक्वालिटी ऑफ मैट्रिक्स Equality of matrices. Two matrices set to be equal matrix if corresponding elements of first matrix. Corresponding element of first matrix is equal to corresponding element of second matrix. Okay. So what happened is that equality of matrices a question कैसे आता है? Question is in the sense that one matrix में कुछ variables रहेगा और one matrix में कुछ constants रहेगा. What we have to find if two it is said that if two matrices are equal, find the values of x, y, z, a, b, c, d. That's all. तो एक ही type के questions बनते हैं. थोड़ा सा trigonometry में करते हैं ये mix कर देता है question. एक matrix में trigonometry के radian form दिए रहते हैं. और दूसरे मैट्रिक्स में ट्रिगोनोमेट्री का इनवर्स फॉर्म दिया होता है बोला जाता है इफ टू मैट्रिसेस आर इक्वल देन फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स इनवर्स या फिर साइन इनवर्स कॉस इनवर्स ये करके क्वेश्चन देता है तो हम अब इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस से एक छोटा सा क्वेश्चन करके समझेंगे कि इक्वालिटी ऑफ मैट्रिसेस होता क्या है ओके तुम्हें बड़े समझदार हो यार मेरे को इतना कुछ पढ़ाने में ना पिछले सब दिन नहीं लगा अब तुम लोग पढ़ाने से समझ आ गया सबको हाँ सच में पिछले बार मेरे को इतना सीख पढ़ाने में 3 दिन लग गया यहाँ पे सबको इक्वेशन सॉल्व करने आता है इक्वेशन 2 वेरिएबल इक्वेशन 3 वेरिएबल एलिमिनेशन मेथड सब्स्टिट्यूशन मेथड आता है ना क्योंकि तो काम आने वाला है मैट्रिसेस में
3y माइनस 2 के नीचे 2c प्लस 2 2c प्लस 2 हाँ x z और y की वैल्यू निकालनी है a b c x y z 6 वैल्यूज निकालनी है सो 6 वेरिएबल्स निकालो इसलिए मैंने पूछा कि इक्वेशन सॉल्व करने आता है तो एक बार 1 into 13 करेंगे और दूसरी बार
13 into 1 करेंगे। कॉन्सेप्ट ये है कि कितने पॉसिबल मैट्रिक्स बन पाते हैं, पॉसिबल नंबर ऑफ मैट्रिक्स उसके फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। और फैक्टर्स में किस सेंस में? दोनों सेंस में, एक बार i की जगह और एक बार j की जगह। क्या ये वाली बात क्लियर हुई? इसमें लगातार क्वेश्चन पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम, एक मार्क्स में लगातार पूछा जा रहा है, कभी नहीं छूटा है, हर बार एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है। ठीक है, ओके फाइन। सो एवरीथिंग इन एक्सरसाइज one is all about what you have studied, so it's your task to complete it. Okay, कल हम लोग पढ़ेंगे operation of matrices, operation of matrices. ठीक है, इनका वेट करेंगे। operation of matrices में addition, subtraction, multiplication. ठीक है, okay.